इस बिजनेस को सीरियसली करना सर, सीरियस एफर्ट की आपको सीरियस रिटर्न देते हैं सर। देखो मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, 25-30 साल के नौजवान बैठे हैं, कुछ बड़े भी हैं उम्र में, नोट कर लो मेरी बात, आपको कीमत तो अदा करनी पड़ेगी दोस्त। आज कीमत अदा कर दो, जिंदगी भर ऐश करो, या आज ऐश कर लो, साला जिंदगी भर उसकी कीमत चुकाते रहना। कीमत तो आपको अदा करनी पड़ेगी, यू हैव टू पे द प्राइस, चॉइस इज योर्स। अगले 5 साल ऐसी तैसी करा लो और बाकी के 50 साल ऐश करो, या आज 5 साल ऐश कर लो और बाकी के 50